एक छोटा सा पपी सड़क पर अकेला चल रहा था। वो थोड़ा थका हुआ था, लेकिन उसके आंखों में उम्मीद थी। पपी एक छोटी सी सब्जी की दुकान के पास रुकता है। वो सब्जियों को देखकर खुश होता है, लेकिन पैसा नहीं है। एक बड़ा आदमी आता है और पपी पर हंसा। पपी उदास हो जाता है, लेकिन चुप रहता है। पपी एक छोटी सी बॉटल या बग में सब्जी ले लेता है। वो हिम्मत नहीं छोड़ता और खुशी से घर जाता है। टाइम गुजरता है, पपी बड़ा और स्ट्रांग हो जाता है। वो सबको मदद करता है और खुद भी सक्सेसफुल बन जाता है। हिम्मत और मेहनत कभी वेस्ट नहीं होती। हर स्ट्रगल के बाद सक्सेस जरूर आता है।